हच यार, ठंड हो या गर्मी, ये कोल्ड और कफ तो कभी जाते ही नहीं। विंटर में कोल्ड बोलता है, मुझे स्वेटर से कोई नहीं रुक सकता। अब चीखेगा पूरा मोहल्ला। और समर में कफ एंटी मार देता है, एसी चला के सोया ना, अब देख मेरा जादू। थैंक्स ब्रो, अब गला भी गया। बेसिकली वायरस हवा में घूमते रहते हैं। जब इम्यून सिस्टम थोड़ा वीक हो जाता है, चाहे ठंड हो या गर्मी, ये दोनों अटैक कर देते हैं। तो सीजन कोई भी हो, वायरस के विलेंस रेडी है। बस तुम स्ट्रांग रहो, इम्यून हीरो बनो।